कितना कंफ्यूजिंग है। आपको सिर्फ सर्च करना है टाइपिंग टेस्ट NAVDX और यहाँ पर आ जाना है, इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बिल्कुल क्लीन इंटरफेस मिलेगा। आपको सिर्फ इस पर क्लिक कर देना है। 1 मिनट, हम डेली 1 मिनट की प्रैक्टिस करेंगे और अब स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखते हैं हमारी कितनी वर्ड पर मिनट आती है टाइपिंग। और गलत हुआ, जस्ट लाइक एनिवर्सरी तो हमारी आज आई है 33 वर्ड पर मिनट, जिसमें 84 एक्यूरेसी है और करेक्ट वर्ड 33 करेक्ट वर्ड आई है और इनकरेक्ट वर्ड हमारे 6 आया। हमने टोटल टाइप किया है 39 वर्ड, अप्रोक्सीमेटली 14 वर्ड और ड्यूरेशन हमारी 1 मिनट के अंदर हमारा इतना रिजल्ट आया है। और देखते हैं हमारी 30 दिन बाद कितनी एक्यूरेसी होगी। और आपको इस वेबसाइट को छोड़कर इसी तरह की वेबसाइट पर आ जाना है। बस बिल्कुल क्लीन इंटरफेस है। आपको सर्च करना है टाइपिंग टेस्ट NAVDX और क्लिक कर देना है और आपको पहली वेबसाइट मिलेगी और आपको उस पर क्लिक कर देना है। और आपको यहाँ पर कितने भी मिनट की अगर चाहिए तो आप 2 मिनट की कर सकते हैं, 3 मिनट की कर सकते हैं, 5 मिनट की कर सकते हैं, 5 मिनट की कर सकते हैं। यहाँ पर हमेशा यूनिक वर्ड आते हैं, यहाँ पर सेम वर्ड नहीं आते, हमेशा यूनिक वर्ड आएगी। देख लेना आप, हमेशा यूनिक आएगी। चाहे वर्ड क्लिक करते हो यूनिक वर्ड आते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग फॉर दिस।